और जब से हाल टूटे हैं तो इन लोगों ने हमारा जीना मुहाल कर दिया है फिर, ये लोग आ जाते हैं कहीं से। और फिर जो है पहले ही हम बड़ी मुसीबत में फंसे हुए हैं भाई चले जाओ यहाँ से चले जाओ हम पहले मुसीबत में हैं और आप लोगों ने हमारा जीना बहाल कर माल कर दिया है जाओ भाई जाओ जाओ यार तो भाई कंडीशन बहुत खराब है इस वक्त हमारी और आपको पता है कि हाल वगैरह वगेरा यहां पे टूट गए हमारे और जो हमारी रोजी थी वो टूट गई है और बस ये है कि आपसे दुआ की दरख्वास्त कर सकते हैं कि आप लोग सब हमारे लिए दुआ करें ताकि हमारी रोजी फिर बहाल हो जाए क्योंकि यहाँ की कंडीशन आप और तो यहाँ पे, पे मुबिन भाई भी खड़ा हुआ है मुबिन भाई क्या कैसा लग रहा है भाई मज़ा आ रहा है क्या हो गया ये क्या खाक मजा आ रहा है यहाँ पर अच्छा टूट गई हमारी रोजा रोजगार था जो वो सारा चला गया अच्छा ऐसा मजा आएगा अभी बस यही तो गांव में छोड़ के आए थे गांव को छोड़ के आए थे गांव में किराया भी, तो भी, भी, भी पूरा नहीं निकला था किराया भी नहीं निकला भाई हमारे क्या हुआ भाई ये मुंह की सजाए खड़ा हुआ है भाई हालात की वजह से देख रहे हमारा कारोबार हम चौकीदारी तो करता था अब रोड पे आ गए ये देख रहे हैं आप तो दोस्तों कंडीशन वाकई ख़राब है आप देख सकते हैं कि क्या हालात हो चुके हैं हमारे और एकदम से कार्रवाई हो गई और उसके नतीजे में ये देखें कि, कि कितना लाखों रुपए का नुकसान हो गया और कितने एकदम से उन्होंने क्या ऐसी कार्रवाई कर दी कि हम चारपाई पे आ गए भाई देखो अब जो सोफ़ा और चेयर पे बैठते थे आज चारपाई पे आ गए तो अल्लाह बेहतर करेगा और ये मैं आपको एक जायजा दे रहा हूँ देख लें कि ये लाखों रुपए का नुकसान है कोई हज़ारों का नुकसान नहीं तकरीबन लाखों रुपये का नुकसान है और ये जो है आसानी से चीज़ें नहीं बनती इसमें बड़ी मेहनत लगती है और अच्छा खासा पैसा लगता है तभी जाके ये मेहनत ये चीज़ें बनती हैं लेकिन हुकूमत को इस चीज़ का एहसास नहीं होता और आपने देखा कि किस तरीके से जानवरों की तरह कार्रवाई की गई जुल्म किया गया और ये इतना बड़ा स्ट्रक्चर था इतना बड़ा हॉल था उसके कमरे सब कुछ गिरा दिया गया तो बस आप दोस्तों से गुज़ारिश है कि आप दुआ करें हमारे लिए कि हमारे हक़ में भलाई हो और अल्लाह ताला हमारे रोज़ी फिर से बहाल करे और ताकि हम लोग फिर रोज़ी के काबिल हो जाएं और फिर हम अपना जो भी है तरीके तरीक़ार उस पर पटड़ी पे आ जाएँ तो ये देखिए लाखों रुपए का सामान पड़ा हुआ है इस वक्त एक एक का ए सी जो है ना ढाई तीन लाख रुपये का होता है जो चार टन का होता है तो ये देखिए मलबा वलबा बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आ रही होंगी कि कितना बड़ा नुकसान है ये और एक हाल नहीं था ये बाईस हाल थे बाईस हालों का इतना नुकसान है आप ये अंदाजा लगाएं कि ये करोड़ों रुपए में नुकसान चला जाता है करोड़ों रुपए में तो बस अल्लाह ताला बेहतर करेगा और अल्लाह ताला आसानी पैदा करेगा हमारे लिए भी अपना बहुत सारा ख्याल रखे रखेगा नए वीडियो मिलेंगे अल्लाह अल्लाफिज